सेमी वॉशिंग मशीन है, इसमें स्टार्ट करते ही आवाज़ आ रहा है बहुत ज़्यादा। देखिए ये ऑन कर दिए, करने के बाद ये पॉल सीटर भी नहीं घूम रहा है, पॉल सीटर भी नहीं घूम रहा है और आवाज़ कर रहा है, ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। गियर उसको चेंज करेंगे, कैसे चेंज किया जाता है वो बताएंगे ये वीडियो में। सेफ्टी पिन से थ्रेड बना रहे, उसके बाद निकलेगा। लॉक से हटने के बाद यहाँ बेल्ट लगा हुआ था, ये बेल्ट को खोल दिए। अब ये गियर बॉक्स को हम लोग खोलेंगे। ये गियर बॉक्स में 6 स्क्रू लगा हुआ है चारों तरफ, तो ये 6 स्क्रू को निकालेंगे, उसके बाद ये गियर बॉक्स निकल जाएगा। स्क्रू खुल गया है 6 स्क्रू। अब हम लोग पॉल सीटर खोलेंगे। अगर स्क्रू है तो उसको खोलेंगे, उसके बाद ये पॉल सीटर निकल जाएगा बाहर। ये पॉल सीटर को ऊपर पकड़ के खींच रहे तो ये पॉल सीटर निकल जाएगा बाहर। हाथ से पुश किए तो नीचे ये गियर बॉक्स चल गया, ये देखिए ये गियर बॉक्स चल गया। अब ये गियर बॉक्स को निकालेंगे बाहर, ये गियर बॉक्स निकल गया। इसको चेंज करेंगे, नया वाला उधर रखा हुआ है। ये नया वाला गियर बॉक्स है, वो पुराना वाला गियर बॉक्स है, और ये चक्री भी नया है। गियर बॉक्स फिट करेंगे तो ये अच्छा से फिट होना चाहिए, और ये इसमें टाइट होगा, थ्रेड में फिट हो गया गियर बॉक्स। और ये इसका कवर है पीछे का, ये भी फिट करेंगे कवर को, और फिर उसके बाद ऊपर पॉल सीटर लगाएंगे। पॉल सीटर स्मूथ चल रहा है और गियर बॉक्स भी आवाज़ नहीं कर रहा है, पहले बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए।